अरे बाप रे पापा, आप आयरन मैन का सूट पहनकर कहाँ जा रहे हो? बेटा, मिस्टर बीस्ट के 400 मिलियन पूरे होने पर उन्होंने एक पार्टी दी है। मुझे वहाँ जाना है और अगर मैं वहाँ पर आयरन मैन बनकर बच्चों को खुश कर देता हूँ तो मुझे मिस्टर बीस्ट की तरफ से $1000 मिलेगा। लेकिन पापा, आपको तो पता है कि मम्मी की तबीयत बहुत ज्यादा खराब है, फिर भी आप मिस्टर बीस्ट की पार्टी में जा रहे हो? बेटा, मैं तो तुम्हें बताना भूल ही गया कि मिस्टर बीस्ट ने माँ के इलाज के लिए एडवांस में पैसे दे दिए हैं। लेकिन दुख की बात ये है कि मैं YouTube के लिए वीडियो भी बनाता हूँ, पर वहाँ पर कोई मुझे सपोर्ट नहीं करता। चिंता मत करो पापा, आज मम्मी के लिए सभी लोग वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करके कमेंट में अपने प्यारे प्यारे नाम और माँ लिखेंगे। ठीक है बेटा, मैं भी देखता हूँ कि मिस्टर बीस्ट के कितने फैन हैं। और देखो, मैंने तो मिस्टर बीस्ट की पार्टी वाला कपड़ा भी पहन लिया।